have to say is in the film, and I hope everybody likes it. So before we take their questions, ek cheez jo janna chahte hain, everybody wants to know about it. That is the first look. Ye bada casual sa hai sir, aur uske bawajood aisa dil pe lagta hai sir. What do you have to say? Kahan se aaye? Aur kiska idea tha? This shot. Actually, this is a very interesting thing. Wow. आप लोगों ने अगर notice किया होगा, trailer का जो last shot है, वो भी यही है. Right. Right. और ये जो और poster बनाया राहुल नंदा ने, और trailer दीनू की supervision में बनाया, दीनू ने बनाया. So, इन दोनों ने आपस में बात नहीं की थी. It just happened coincidentally that Rahul also chose that particular frame to make the poster, and Dinu also chose the same frame to end it, end the trailer. So, yeah, it's a, I think, a very interesting take yes, at the film. Yes, and frenzy, to sir, ये देख लें आप यहाँ क्या हो रहा है. और let me tell you, this is the only film officially मैं कह सकता हूँ या unofficially जिसका trailer आने से पहले हजारों trailers हैं और करोड़ों में views गए हुए हैं. मतलब हर किसी ने trailer बनाया इस पहले look के ऊपर. So congratulations to you guys for that. इसका trailer already घूम रहा है. इतने सारे घूम रहे हैं. But this is the one, ladies and gentlemen, जिसको अब आपने प्यार देना है. So what we'll do is we'll have a quick photo op and then we'll take the questions. So can we all take the mics, please? Thank you. All right, we're good to go. Here we go, sir. Can we have the bar stools, please? Chalo, cool, cool. We'll take the questions now. We'll do the solos later. वो सामने और आप सब फॉर्म में. Here you go. This is for you. Congratulations. Thank you. This is Simran Singh here from First Post. सारा मेरा सवाल पहले आपसे है. थोड़ा आपके लेफ्ट में देखिए. हाँ जी. यहाँ पे. Hi. हाँ जी. So first of all, congratulations to you and the team for the fantastic trailer. मेरा सवाल आपसे ये है. It's been almost a year. हाँ, more than a year. So with the director who is an acclaimed director and with the film जिसके साथ you know you have a connection. Your father has done the prequel. So what do you want to say about this whole scenario, whole feeling? I think that it's genuinely been a dream come true to work with Imtiaz sir. I have really always genuinely, I mean it's weird to you know look at you and be saying this because I've said this to you one on one on set in a much more real atmosphere, but I'm going to say it again and mean it as much. It's been a dream come true to work with Imtiaz sir. I think that he is such a warm person, such a gentle person, such a nurturing person, and he's such a clear director. He knows exactly what he wants, and he knows, I mean, hopefully, in my case at least, exactly how to get you there. You know, you'll be doing scenes and you'll be feeling exactly what you should be feeling right before the scene, you know. And I have always, you know, watched all his work, and I still, you know, the reason I'm stammering a little bit and saying, you know, again and again, is because I can't believe that I've had the opportunity to work with him. It's been so special. It's been so wonderful. I know that they've... No, really, sir. I don't know what to say. I still remember the day that I met you in Delhi. And I was like, you know, I'm feeling really bad. And like messed up because of the scene that we were shooting the previous day. And you said, that's exactly how you should be feeling. I was a little confused. I was like, that's like borderline sadistic. Why would he say that to me? And then I realized that maybe that is it, you know. He makes you feel what you should feel. And that feeling stays. कार्तिक भाई, मेरा आपसे सवाल ये है कि इट्स बीन अ लॉन्ग जर्नी, मतलब फ्रॉम अ पंचनामा बॉय टू सोनू देन चिंटू त्यागी एंड नाउ लव आजकल. सो व्हाट डू यू वांट टू से अबाउट द होल जर्नी? यू हैव नाउ अ डायरेक्टर लाइक इम्तियाज, सो व्हाट डू यू वांट टू से अबाउट इट? जी मतलब बहुत ज्यादा अच्छा लग रहा है. फीलिंग डिस्क्राइब नहीं कर पा रहा हूँ. जिस तरीके से पूरा प्रोसेस हमारा रहा है, जब से हम लोगों ने पहली मीटिंग की थी, फर्स्ट मीटिंग जब हम मिले थे, जब पहली बार मुझे एक्चुअली कॉल आया था एंड सर ने बोला था कि हेलो इज दिस कार्तिक, दिस इज़ इम्तियाज अली. एंड तो मैं मुझे याद है, मैं एक्चुअली उस टाइम लुक्का छुपी की शूट कर रहा था. तो
तब मुझे कॉल आया था और मैंने अपने आप को वैनिटी में बंद कर लिया था और मैंने बोला था कि मैं वॉशरूम चला गया हूँ और जितनी देर तक ये कॉल चलता रहेगा उतना वॉशरूम में बैठा हूँ. तो मैंने बहाना किया था सेट में ताकि कोई डिस्टर्ब ना करे और हमने करीब 45 मिनट शायद से उस फोन कॉल में, फर्स्ट फोन कॉल में बात की थी. ये खबर मेरे पास नहीं थी. ये खबर नहीं आई थी क्योंकि वो ऐसा अपसेट स्टमक, बट दिस वॉज हैपनिंग देन. एंड सो आई थिंक मतलब इट्स बिन अ वंडरफुल वंडरफुल जर्नी. मेरे लिए बहुत बहुत ज़्यादा बड़ी बात है. जब सर ने मेरे को एक्चुअली, हम लोग जब बात भी किए थे तो हमने किसी और चीज़ के लिए बात की थी. इवेंचुअली लव आजकल हैपेंड एंड इट्स लाइक अ ड्रीम. मैं मतलब सपना जी रहा हूँ वैसा मुझे लग रहा है. जब भी मेट रॉकस्टार, मतलब हम देखते देखते दोस्तों में या कॉलेज में जाते हुए सब सबकी फेवरेट मूवीज़ में से कुछ रही हैं. एंड जब पोस्टर भी, जब मैंने पहली बार अपना ये देखा, हम दोनों इस पोस्टर में थे. एंड अ फिल्म बाय इम्तियाज अली एंड यू नो, तो वो मैंने सर को मैसेज भी किया था, बोला भी था. मैं 3 घंटे तक 2 घंटे तक मैं बस देख रहा था और फोन को देख रहा था. ये अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छी फीलिंग आ रही है. आई डोंट नो, मतलब मैं बहुत खुश हूँ. इट्स अ कंप्लीट सर्कल. एंड सर ने जिस तरीके से मुझे वीर और रघु के कैरेक्टर में देखा एंड जितना इन्होंने हम सबको वाइल डायरेक्टिंग, आई थिंक ही इज कम्प्लीटली, फॉर मी ही इज कम्प्लीटली चेंज मी एज एन एक्टर. में भी जैसा मेरा थॉट प्रोसेस है, काफ़ी चीज़ें चेंज हुई इनसे बात करके, इनसे समझ के. एंड इनका तरीका भी एकदम इतना आसान सा होता है कि हम बस बात करते रहते हैं और हमें समझ नहीं आता कि ये किस तरफ लेते जा रहे हैं हमें. तो वो एक प्रोसेस में हमें हमेशा से मज़ा आया. एंड मैं भी स्टैमर कर रहा हूँ सारा. आपने भी स्पीच दे दी हमारी. हाँ, मैंने भी स्पीच दे दी, लेकिन बहुत इतनी अच्छी नहीं दी. हेलो, बट आई एम ग्लैड, आई एम रियली हैप्पी. सारा जी एंड कार्तिक जी, जी सर, क्या बात कर रहे हैं? जी सर, जी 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 जी, सर जब इन्होंने बोला था ना कैमरे पे कि जो, जब इन्होंने नेशनल टेलीविजन पे बोला था, उस टाइम मुझे इन पे क्रश आ गया था उस टाइम से. तो फिर तभी मैं फिर शर्माने लगा था हर बार से. हाँ जी, अरे लेकिन मैं क्या जवाब दूँ, आप बताइए क्या जवाब दूँ. जब भी आप मुझसे ऐसे सवाल पूछते या इनसे ऐसे सवाल पूछते तो जवाब क्या दें. इन्होंने तो सीधे बोल दिया था, मैं वहाँ पे अटक गया था कि मैं हाँ बोलूँ या तू हाँ कर या ना कर, तू है मेरी सारा. आई डोंट नो सर, आई एम सो सॉरी, कहाँ पे टॉपिक जा रहा है. हेलो हेलो इम्तियाज सर, सारा जी, हेलो जी जी. कि पिछली ट्रेलर लॉन्च पे भी कुछ ऐसा ही पूछा गया था. ये क्या है कार्तिक, व्हाट्स गोइंग ऑन, इज दिस लव आजकल? सारा, यू नो इट ऑल, कम ऑन, सो डोंट कम ऑन. शी नोज इट, शी इज अ गुड एक्टर. थैंक्स, दैट्स व्हाई आई एम सेइंग, दैट्स द फर्स्ट टाइम ही सेड दैट टू मी. देखिए वहां पे कितने सार्थक फैंस हैं जो बाहर सब हैं, तो वो किसी रीजन की वजह से होंगे. एंड आई एम श्योर ये कल नहीं, लव आज है. Listen, I must say that, you know, whenever I hear this Sarthik Sarthik thing, I just have to say ki aap sahi bol rahe ho. Mujhe nahi lagta ki kisi film ko dekhne se pehle kisi bhi jodi ko itna pyar mila hai. So I am genuinely, more than anything, just grateful to the audiences for giving us so much love and accepting us as a pair even before seeing us on screen. And I can only hope ki jab aap hum logon ko screen par dekhoge तो आप लोगों को सार्थिक से और भी ज्यादा प्यार हो जाएगा और वीर और जोई से प्यार हो जाएगा, बिकॉज दैट इज रियली व्हाट इट्स अबाउट. सारा जी एंड कार्तिक, इम्तियाज सर, हाय सारा जी, इम्तियाज सर, दिस इज केयूल फ्रॉम सिनेस्टान.com. जी,
पंगे करवा के मानेंगे संजय जी आज हैं? आज शादी करेंगे। उसको पेट्रोल पीने का दिल करता है। हेलो इम्तियाज सर। सारा जी एंड कार्तिक जी आपके लेफ्ट में, हाय। जी सर जी। ऐसे इस बार वैलेंटाइन डे के मौके पर आप लोग क्या करने वाले हैं, अगर आप हमें कुछ बता सके? सवाल है आप लोग क्या करने वाले हैं? आज कल देखने वाले हैं। कार्तिक जी जी ये देखना है, लव आज कल देखना है, वैलेंटाइन डे के दिन और क्या करना है? कार्तिक जी आप क्या करने वाले हैं इस बार? नहीं आएंगे, इनसे क्या पूछ रहे हो ऐसे? अच्छा नहीं आओगे साथ में? और नहीं तो क्या, हम दोनों डेट पे जाएंगे। हमारी पिक्चर है कि और किसके साथ चले जाओगे? हद है यार। नहीं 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 नहीं, हम दोनों मूवी देखने जाएंगे उस रात को। और ये देखिए आपको रिएक्शन मिल गया, मिल गया। हम दोनों लव आजकल देखेंगे उस रात को। इट्स अ डेट नाइट, 14th फेब या 13th फेब, दोनों रात को हम सेम मूवी देखेंगे। एंड इम्तियाज जी एंड दिनेश जी, आप लोगों से सवाल ये है कि आजकल हम देखते हैं बहुत ही जल्द दोस्ती होती है, बहुत जल्द लव हो जाता है, बहुत ही जल्दी जल्दी सब कुछ हो जाता है, सो इसके बारे में क्या सोचते हैं आप? आशा करते हैं कि आपकी जिंदगी में भी ऐसे ही कुछ हो। मगर जो आप पूछना चाह रहे हैं उसका जवाब ये है कि परिभाषा बदलती रहती है। मुझे लगता है कि the relationship as it happens now is very different from how it used to happen in the past, and matlab pyar ki paribhasha badalti rehti hai yaar waqt ke sath sath, aur usi wajah se love aajkal jo hai na wo bar bar khayal mein aati hai ki aaj ki love aajkal kya ho sakti hai, ki kal ki kya ho sakti hai, that kind of thing. So ha, cheeze bahut fast moving ho gayi hain, magar jo jis wajah se ek लड़का और एक लड़की साथ आते हैं वो कारण नहीं बदला है, तो आप हिम्मत मत हारिए। सर बिल्कुल सर, सर मैं भी आपके लिए सेम विश करता हूं सर। इम्तियाज सर हाय, यहां आपके सामने, हाय दिस इज केयूर फ्रॉम sinistan.com। सर मेरे आपके लिए दो सवाल है। आपने थोड़ी देर पहले कहा कि एवरी लव आजकल फिल्म विल बी मॉन्यूमेंटल, तो क्या इसका ये मतलब है कि आगे भी आप इसी सीरीज में फिल्म्स बनाएंगे? वेल मुझे ऐसा लगता है कि ये जो कहानी है ना, ये एक बहुत फ्रेंचाइजेबल आइडिया है। आप ऐसा भी सोच सकते हो कि एक ही टाइटल की दो बार फिल्में मैंने बनाई है, इस वजह से बनाई है कि 10 साल बाद मुझे लगा कि जिस बेसिस पे मैंने पहली फिल्म बनाई थी वो बिल्कुल चेंज हो चुका है, नया हो चुका है, और एक नई बात उसी बात में कहने का मौका मुझे मिल रहा है। उसके बाद मुझे लगा, और दिनू और मैं बहुत बात कर रहे थे उस समय, कि इस चीज़ को आगे शायद बढ़ाया जा सकता है। अगर कुछ साल बाद लगे कि आज और कल जिस तरह से जो रिलेशनशिप का प्रोसेस होता है वो बिल्कुल बदल चुका है, कुछ नई बात आ चुकी है जिसमें एक नई कहानी है, तो वो हम शायद कहने की कोशिश करेंगे फिर से। तो ऐसा हो सकता है कि आगे फिर से बनाए। ओके सर, इस फिल्म में आप एक नई एक्ट्रेस को लॉन्च कर रहे हैं, आदुषी शर्मा, तो उनके बारे में कुछ बताएंगे, कैसे उनकी कास्टिंग हुई और कौन सा आपने उनका काम देखा इसके पहले? आरुषि के साथ मैंने बहुत पहले, मैं उसको बहुत सालों से जानता हूँ, एंड मुझे ऐसा लगता है कि जब एक दफ़ा वो खुद सामने आ जाए ना, तब उनकी उपस्थिति में ये सवाल का जवाब मैं अगर दूंगा तो ज़्यादा मुनासिब होगा। बट मुझे अच्छा लगा कि आपने इस बात को नोट किया, और उम्मीद है कि वो आपको और सबको, सारी जनता को बहुत पसंद आएंगी। योर सेंटर राहुल फ्रॉम द फिल्मी चर्चा। मेरा सवाल कार्तिक और सारा दोनों से, पहले सारा से पूछ लेता हूँ। सारा, सबसे पहले आपने केदारनाथ से अपना डेब्यू किया, उस वक्त काफ़ी चर्चे थी कि सैफ अली खान की बेटी डेब्यू कर रही है, बट सिम्बा के बाद अपने ऊपर से आपने ये टैग हटवा लिया है, आप इंडिपेंडेंट ब्रांड बन चुकी हैं, तो कितना मुश्किल था खुद को इतना बड़ा ब्रांड बनाना आपके लिए? सर ऑनेस्टली मैं अभी भी सैफ अली खान की बच्ची हूँ और वो नहीं बदला, और ये टैग ऐसा टैग है दैट आई एम वेरी प्राउड ऑफ, तो अगर वो रहे भी तो ठीक है, लोगों को मेरा काम अच्छा लगे तो बहुत अच्छी बात है, और उम्मीद है कि मुझे मौके दिए जाएंगे जहां मैं ये साबित कर पाऊँ और कर सकूँ, और उतना ही है। कार्तिक आपसे ये सवाल था। जी सर। एक टाइम था जब रणवीर सिंह ने के इवेंट में आपको सारा अली खान से दोस्ती करवाई थी, हैंडशेक करवा के,
और एक आज टाइम है जब आप दोनों की बॉन्डिंग इतनी अच्छी हो गई कि फिल्म तक आ गई और फिल्म में भी दिख रही है बॉन्डिंग, तो कितना क्रेडिट आप रणवीर सिंह को देते हैं? एक बार और बोलो, एक बार और अच्छे से बोलो, एक बार और बोलो, फिल्म में बॉन्डिंग दिख रही है, फिल्म में बॉन्डिंग आप दोनों की बहुत अच्छी दिख रही है, तो कितना क्रेडिट आप रणवीर सिंह को देते हैं? आप कितना क्रेडिट रणवीर सिंह को देते हैं, क्योंकि उन्होंने ही दोस्ती करवाई थी? कितना क्रेडिट रणवीर सिंह को देते हैं? अच्छा, किस चीज का? दोस्ती जो करवाई थी रणवीर सिंह ने आपकी, हमारी बॉन्डिंग का। हाँ, बहुत अच्छा बॉन्ड है, बहुत। रणवीर सिंह को कितना क्रेडिट देते हैं, क्योंकि उन्होंने दोस्ती करवाई थी आपके? बहुत अच्छे से दोस्ती करवाई थी इनफैक्ट। और रणवीर जैसे जिस तरीके से हैं, बहुत खुले खुले से हैं, और जिस तरीके से उन्होंने हम दोनों को वहाँ पे मिलवाया था, हम लोगों के बहुत मीम्स बने थे साथ में, एंड आई रियली रियली आई एम ग्लैड दैट रणवीर ने हम दोनों की जोड़ी बनाई, हम दोनों को मिलवाया, एंड देन हम लोग यहाँ पे आ गए, आप देख रहे हैं यहाँ पे। तो आई थिंक सर, मैं इसमें मैं हमेशा अटक जाता हूँ सर ऐसे सवालों में, क्योंकि मेरे को पता नहीं कहाँ तक जाऊँ मैं। नहीं, आप ऐसा समझ लीजिए कि जो कुछ भी है ना, सब रणवीर की वजह। हाँ, जो कुछ भी है सब। हाँ, सर को बुरा लग गया कहीं ना कहीं। मैं यही बोलने वाली थी कि इम्तियाज सर, मैं बोल रहा था रणवीर का क्या है, लव स्टोरी तो मैंने बनाई है, वो क्या रहा यहाँ? हाय सारा, हाय हाय सारा, योर सेंटर, हाय हाय सारा। इन योर फर्स्ट फिल्म यू हैव रोमांस विद सुशांत सिंह, सेकंड वाज रणवीर, देन इट इज कार्तिक। हु इज द नेक्स्ट एक्टर यू आर गोइंग टू रोमांस इन योर नेक्स्ट फिल्म? वरुण। I mean, that's already been announced. Sorry, in the middle of shooting. Varun is also like on the list. So yes. Who's next? Love Aaj ki baat kar lete hain. I am now romancing Karthik in Love Aajkal, and that is what matters, and that's what we are here to talk about. Hi Sara, hi. Hi. First of all, congratulations. काफी काफी खास ट्रेलर नजर आ रहा है, और आप दोनों की केमिस्ट्री काफी खास नजर आ रहा है। सारा, अगर देखा जाए तो हमेशा हमने देखा है पेपराजी की बात हो या ऑडियंस की बात हो, आपके साथ ही अनन्या ने डेब्यू किया था, जानवी ने डेब्यू किया था, हमेशा ऑडियंस आप तीनों को कंपेयर करती है, जिसमें सबसे आगे आप नजर आती है। कहीं ना कहीं इस बात की रिस्पॉन्सिबिलिटी आप पर भी बढ़ जाती है कि हमें किस तरह का आप देखती हैं किस तरह इस बातों को? देखिए, मुझे लगता है दैट ऑल थ्री ऑफ अस आर वेरी यंग गर्ल्स, एंड यू नो इट्स I understand why it happens. मैं समझती हूँ क्यों होता है, लेकिन किसी भी इंसान को एक इंसान से कंपेयर करना, it just doesn't make sense. I think हम तीनों बहुत अलग भी हैं as people, as actors in general. तो I don't see the point in comparing or anything like that. I mean, and they're both my contemporaries. They're both friends of mine, and I wish them the best, and I hope they are wishing me the best right now as well. So, sure. Hi Dinesh, यहाँ पे आपसे एक सवाल था कि Love Aajkal को पूरे 10 साल हो गए हैं, और अब ये जो जर्नी है, जो सफर है, वो Love Aajkal 2 के साथ चल रहा है। ऐसे प्रोड्यूसर आप क्या कहना चाहेंगे, और किस तरह की मेमोरीज आप दोनों शेयर करते हैं? तो एक बार मैं और इम्तियाज सैन फ्रांसिस्को में बैठे हुए थे और शूट का ऑफ था, और ये पिक्चर मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट थी तभी। तो इम्तियाज आप बताओ, मैंने आपको क्या बोला था? पहली फिल्म एज अ प्रोड्यूसर दिनेश विजन बना रहे थे सैन फ्रांसिस्को में, एक ब्रेक डे था, तो हम लोग कॉफ़ी पी रहे थे कहीं पर बैठ करके, बहुत वेल डिजर्व ब्रेक था, और हम लोग बैठ के कॉफ़ी पी रहे थे कहीं पे स्क्वायर में, अच्छा माहौल था। कॉफ़ी पीते पीते दिनू की आँखों में आंसू आ गया, वो आंसुओं से रोने लगा ऐसे। मुझे लगा कि क्या हो गया यार, तू क्या हो गया? बोलता है कि अगर ये फिल्म नहीं चली ना सर, तो आप जहाँ भी होगे इस दुनिया में, और सैफ जहाँ भी छुपे मुझसे इस दुनिया में, आई विल लुक फॉर यू, आई विल फाइंड यू, एंड आई विल बीट यू अप, क्योंकि आप लोगों ने जिद करके ये फिल्म बनाई। ये सेम चीज में अभी तुम दोनों को बोल रहा हूँ। अब मेरा सवाल कार्तिक, अब मैं पूछूं? जी सर। हाँ जी सर, सॉरी, कहाँ पे? देखिए इधर, देखिए, नहीं देखेंगे तो भी चलेगा। आपको मेरी आवाज सुनाई दे रही है? आ जाइए। आवाज तो सर, आवाज और एक टकला नजर आ रहा होगा। सुनिए मेरा, क्या टक टक, ठीक है, चालू करें। मेरा सवाल आप दोनों से है, क्योंकि लव आजकल इतनी कामयाब फिल्म रही है, अमिताभ साहब को किसी तारुफ की जरूरत नहीं है, मोहब्बत को शायद वो बहुत बेहतर तरीके से समझते हैं। क्या आप दोनों का यकीनन कंपैरिजन होगा, क्योंकि वो इतनी कामयाब फिल्म रही है, आपका सैफ साहब से होगा और आपका दीपिका से होगा, व्हाट यू हैव टू से अबाउट दैट, यू नो
there'll be a comparison whenever the film gets released. I feel that अभी किसी और कंपैरिजन की बात हो रही थी तो आई थिंक कंपैरिजन इज समथिंग कि चलता रहता है और शायद चलता रहेगा बट आई डोंट थिंक कि ये लव आजकल 2 है ये हम सीक्वल नहीं बना रहे हैं ये फिल्म प्यार आज जो है उसे दर्शाने की कोशिश कर रहा है और इम्तियाज सर ने मेरे हिसाब से और दीपिका ने और मेरे फादर ने और दीनू ने 11 साल पहले बहुत ही अच्छे से दर्शाया था कि लव तब क्या था अब आज हम लोगों ने वही कोशिश की है तो शायद कंपैरिजन होगा लेकिन मुझे नहीं लगता कि हम एक सीक्वल बना रहे हैं ना मुझे लगता है कि कार्तिक ने मेरे फादर का किरदार निभाने की कोशिश की है या मैंने दीपिका का किरदार निभाने की कोशिश की क्या का किरदार निभाने की कोशिश की है नहीं ऐसा नहीं है आई थिंक दैट वी आर ऑल इंडिविजुअली टेलिंग अ न्यू स्टोरी दैट इज विद डिफरेंट कैरेक्टर्स हमारे कैरेक्टर्स अलग हैं हमारी कहानी अलग है प्यार आज हम सब के हिसाब से अलग है सो आई थिंक वी ऑल कम टुगेदर टू शोकेस दैट बट आई मीन लिटिल बिट ऑफ कंपैरिजंस दैट आर नॉट रियली नेसेसरी विल आई गेस कंटिन्यू बिकॉज़ दैट्स व्हाट थ्राइव्स हियर सो कार्तिक आप बोलेंगे कंपैरिजन जी सर मैं तो कौन सा गाना है ये वास्ते वो बज रहा है हां मैं गाऊंगी नहीं जी सर जैसा सारा ने बोला कि ये कम्प्लीटली नई फिल्म है और ये उन कैरेक्टर्स को लेके कैरी फॉरवर्ड नहीं कर रहे थे लव आज और कल का जो टाइम फ्रेम भी है इसका 1990 या 2020 का कंपैरिजन ज़्यादा होगा कि रैदर देन एक्टर्स का कंपैरिजन मेरे को ऐसा लगता आपने ट्रेलर में देखा होगा कम्प्लीटली डिफरेंट साइड है कम्प्लीटली डिफरेंट कैरेक्टर्स हैं और जिस तरीके से दर्शाया गया है आई डोंट थिंक सो इसका कुछ एक थीमेटिकली एक चीज़ हो सकती है कि वो आज और कल जो कि लव आजकल हमेशा रहेगी सर कल को एक और लव आजकल जब हमारे साथ फिर से बनाएंगे तो उसमें वापस से ऐसे कर पाएंगे 2030 2000 तो वो चीज़ हो पाएगी लेकिन वैसा कंपैरिजन रॉन्ग है आई थिंक वी कैन नेवर रेप्लिकेट व्हाट दे हैड डन इन लव आजकल एंड ऑफकोर्स दिस इज़ अ कम्प्लीटली डिफरेंट फिल्म तो वो कंपेरिजन तो ना ही हो तो अच्छा सर आप इम्तियाज सर से मिले हैं ना आपको लगता है हम ज्ञान देंगे उन्हें तो प्रॉब्लम हो जाएगी हमारी पिक्चर में भी प्रॉब्लम हो जाएगी जरूरी है सर ऐसा नहीं है ऐसा नहीं है सर ने ही ज्ञान दिया है हमें ऐसा कोई नहीं सर विल जस्ट टेक दो आखिरी सवाल इम्तियाज ऑन योर राइट हाय फरीदून फ्रॉम बॉलरंगामा फैंटास्टिक प्रोमो एंड म्यूजिक एवरीथिंग लुक्स गुड माय क्वेश्चन टू यू इज दैट you've always liked to explore various aspects of love it's very obvious that you also have the commercial commercial parameters that you have to adhere to at the same time you always strive for some sort of spiritual maybe or sufi sort of love which is always reflective maybe in the way you portray the nature and all the ingredients that you incorporate what is the relevance of love for you how important is it for you in your personal space you know honestly Faridun I'm looking for that answer I don't know what the relevance of love is, but I feel that everything in the universe somehow moves because of it. And थोड़ा सा philosophical हो रहा है, but मुझे ऐसा लगता है कि चाहे वो if it's a man and a woman in love, it is still a zariya for the same love that turns the universe around. So, but I'm also exploring these things, like in this particular. Like I'm at a certain age, but when I was younger, or when these guys are younger, or my daughter is here, she's even younger. I feel that everybody goes through the same cycle. I feel that they have the same questions in their minds, and you know, you have knowledge of when how it was when you were at that age, but it does not. It's not so easy to just say it, and for somebody to just follow it and correct your life. You know, in some sort of a way, I feel that this is my way of saying to the younger generation what I understand about this question that you asked me at this age
Not that I can tell them what to do, but I can just show them who I am. So basically, what I'm also trying to say is that there's a lot of courage in the way you just work on your films, because you have to keep the commercial elements into account. At the same time, you want to express that element of maybe abstractness. There is imagery. You convey through mere imagery a lot of things, which for some may be abstract at times, but you just bring in the commercial element as well. Where do you get that courage from? And why is it important for you to just say something artistic or poetic? Because that is the reason I'm here. You know, if I've come from Jamshedpur through Delhi to Bombay to make movies, that's the thing that has brought me here. And of course, I'm lucky also that I come from, main aise samaj se aata hu, mere jo tastes hain wo kafi common hai. To mujhe lagta hai ki ye jo aap commercial keh rahe ho na, ye mujhe bahut zyada mehnat nahi karni padti hai. Mere andar wo cheez hai. To magar अच्छी फिल्म बनाऊं या अच्छे से कहानी कहूं, उस वजह से मैं आया हूं, तो अभी भी वही कोशिश कर रहा हूं यार। दिनेश सर, संजय सर, मैं क्लोजिंग सेरेमनी आपसे करूंगा। दिनेश सर, उधर एक सवाल लेकर आपसे एक सवाल है जी, कि लास्ट ईयर यू योर कोलैबोरेशन विद जियो स्टूडियोज हैज प्रोड्यूस फिल्म्स हिट्स लाइक बाला एंड इवन मेड इन चाइना, एंड दिस ईयर देयर इज अ बैलेंस बिटवीन कंटेंट ड्रिवन एंड अ स्टार, और यू नो, सो व्हाट डू यू वांट टू से अबाउट दिस कोलैबोरेशन एंड हाउ आर यू लुकिंग फॉरवर्ड टू इट इन दिस ईयर? I think the collaboration has been very special because nothing succeeds like success. And I think what this, Jyoti is just somebody who's a friend, who's like a mentor, who's been, she never comes for anything, but she's been the backbone of most of our films. So I think I'd like to just say that, you know, she's the most special part about this collaboration. Yeah. And obviously there's a very large team on my left and right. It's got Window Seat, it's got Reliance, it's got Maddox team, it's got you, and they all work really hard. We are up here, so big round of applause to the whole team, guys. Well done on this one, Sara. Yes, and Sara, I also want to say one thing. Ji, Amit is here and Irshad was here. Has he run away? But I must say that I'm really in memory of the unit that has made this film, and that you will see. And at this moment, while they are not there, we remember them. Thank you so much. One last question, Ji. आप बोलो पहले, इस बार आप पहले बोल दो। देखिए, मेरे लिए इनफैक्ट क्योंकि मैं वीर के अलावा रघु भी एक कैरेक्टर है जो कल वो भी प्ले कर रहा था, काफी चीजों पे मैं सर के साथ बैठा था। इनफैक्ट सर ने बहुत चीजें समझाई थी कि कैसे क्या अप्रोच क्या करना है। वीर थोड़ा सा सिंपल होते हुए भी बहुत कॉम्प्लिकेटेड कैरेक्टर सामने से लगता है, अंदर से सिंपल होता है, तो वो थोड़ा सा मतलब मेरे लिए थोड़ा डिफिकल्ट था वीर। कहीं ना कहीं रघु भी डिफरेंशिएट करना बहुत सटल तरीकों से करना था, और जो आई थिंक बहुत सारी पहले दिन जब हम लोग वीर से रघु के शूट पे शिफ्ट हुए थे, और वो बहुत एक ही दिन में किया था हमने, आई थिंक वी हैड टू स्टॉप दैट डे, एंड कि हमने डिसाइड किया था कि नहीं, ये रघु का जो किरदार है ये थोड़ा सा टाइम लेके आएगा और फिर करेंगे वापस से। सो कहीं ना कहीं मेरे लिए ये कभी भी ऐसा प्रोसेस ऐसा नहीं रहा है जहाँ पे इतना ज़्यादा, और अगेन दो कैरेक्टर्स पहली बार कर रहा था तो मेरे लिए वो भी एक चैलेंजिंग चीज़ हो गई थी। सो मेरे लिए दोनों कहीं ना कहीं अलग है, येट कुछ मेरी भी पर्सनैलिटी ट्रेट्स हैं जो उनके अंदर आप देखेंगे, उनको मिक्स करते हुए ये दोनों मेरे लिए बहुत ही अलग कैरेक्टर्स हैं। वीर बहुत ही ऑनेस्ट सा कैरेक्टर है, मैं उससे रिलेट कर पाता हूँ बहुत तो वो एक चीज़ है तो सो दैट इज़ वन थिंग विच आई रिलेट टू। अजी बस ये कंप्लीट हो जाए फिर करेंगे ना, साड़ी भी बल्ले बल्ले होगी। मैं बस इतना ही बोलूँगी कि मेरे हिसाब से ज़ोई रिप्रेजेंट्स यू नो यूथ टुडे, और उसका जो किरदार है वो अपने करियर से बहुत प्रभावित होता है। आपने ट्रेलर में देखा होगा, वो बोलती है कि मेरे ज़िंदगी में सबसे इम्पोर्टेंट मेरा करियर है, विच इज़ समथिंग दैट आई टोटली अग्री विथ। तो वो एक बहुत बड़ी सिमिलैरिटी है मेरे और ज़ोई में। और बाकी आप देख के आप
मुझे खुद ही बता दीजिए बात। देखेंगे वैलेंटाइन्स डे पे वी विल गो एंड वॉच दिस मूवी बिफोर वी हैव द फाइनल फोटो अप। देन यू विल नो। पाजी मैं आ रहा हूं, नीचे आ रहा हूं मैं। तीनों में है और किसी में नहीं है, तो अब मैं बोल दूंगी कि प्रोफेशनल है तो रणवीर आके मुझे मार देगा, तो ये तो मैं बोल नहीं सकती क्योंकि अदर देन व्हाट ओनली थ्री ऑफ देम हैव एंड नोबडी एल्स हैज, तो रणवीर भी ना। हाँ ओके, देन वी डोंट हैव टू बी ऑफेंसिव। आई थिंक दैट ऑन ऑल फोर फिल्म्स आई थिंक दैट ऑल फोर को एक्टर्स आई हैव वर्कड विद हैव बीन एक्सट्रीमली एक्सट्रीमली हेल्पफुल एंड वेरी वेरी सपोर्टिव एंड they're all great actors in their own right, but every day on set they've been very very motivating and they haven't made me feel like, you know, maine ek hi film ki hai ya teen hi film ki hai, inhone bahut kiye hain, you know, Ranveer is like Ranveer, but I haven't been made to feel like that by any of them, so I think that would be a similarity. Thanks. Oh, dekho mil gaya, shot mil gaya yahan pe. Relax. Dinesh sir, before we wrap up, you know, we've interacted on a couple of occasions yahan pe, alag alag filmon ki baatein kari hain humne. तुम्हें पैर छुआने हैं, कमाल हो रहा है। सो आई नो बट सर, पिछले 10 साल में हाउ हैज द सिनेरियो फॉर यू एज अ प्रोड्यूसर चेंज्ड? लाइक आपने क्या क्या चेंजेस देखे अपने आप में एंड इम्तियाज सर में भी? फिल्म मेकिंग हैज बिकम डेमोक्रेटिक, इफ यू गॉट अ गुड स्टोरी इट वर्क्स कम व्हाट मे, राइट? एंड वी आर ऑल क्लासिक एग्जांपल्स ऑफ ऑल ऑफ दैट, यू नो, सो इफ यू हैव अ स्टोरी टू टेल एंड यू हैव अ वॉइस यू गेट टू मेक इट टुडे एंड देयर इज नॉट अ बेटर टाइम फॉर फिल्म्स। And as a producer, Imtiaz sir, mein kya kya changes aaye sir? Imtiaz sir, how have you changed in 10 years? I think he's become younger. Become a better person. He's become, no, you haven't. He's become he's become younger and sexier. What do you agree? I totally agree. Age is suiting him. Banta hai. So this Valentine's Day, we're gonna go and watch Love Aajkal. It's time for the final photo op. Thank you so much, ladies and gentlemen. Thank you very much. Superb. Thank you.